तो भाई कुछ दिखाता हूँ मैं तुम्हारे को। ये आपको दिख रहा होगा, लौकी एकदम तैयार है कटने को। इसे तोड़ने वाले हैं आज। आज लौकी के कोफ्ते बनाने वाला है। ये अपने गेट पे बेल है लौकी की, तो आज लौकी को ही काट के सब्जी बनाने वाला है। ऐसे आती है भाई लौकी बेलों पे, जिसको नहीं पता उसे दिखा देता हूँ।